बसमीम् असल वीबर्स कैसे हैं आप उम्मीद है खैरियत से खैरियत से होंगे जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें जी वीबर्स तो वेलकम इन कुकिंग स्काई जोन तो आज मैं हाज़िर हूँ एक नई बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी तो आज की रेसिपी में मैं आपको सिखाने जा रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त से वेजिटेबल रोलिंग बाइट्स तो इसके लिए हमें जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है तो सबसे पहले हम इसकी डो को रेडी करेंगे तो डो के लिए मुझे चाहिए जो एक बड़ा कप मैंने जो है वो मैदे का लिया है और उसके बाद थ्री टेबल स्पून जो है मैंने ऑयल लिया है और खमीर इस जो है इसको मैंने पानी में टू टेबल स्पून जो है वो भिगो के रख दिया था ये देखने ये अच्छी तरह से रेज हो चुकी है और इसके साथ मुझे जो है वो हाफ़ टी स्पून चाहिए बेकिंग पाउडर और इसमें जो है वन टेबल स्पून शुगर और वन टी स्पून जो है वो नमक भी ऐड करूँगी तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी तो इसकी डो बनाने के लिए सबसे पहले मैदा इसमें डालूँगी जी मैंने मैदा डाल दिया मैदा डालने के बाद इसमें जो है वो बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे और इसके साथ जो है वो ये खमीर जो है ये भी ऐड कर दूंगी और इसके साथ जो है मैं कुकिंग ऐड करूंगी और वन टी स्पून जो है वो इसमें जाएगा नमक और वन टी स्पून जो है इसमें शुगर ऐड करूंगी तो इस सारे मटेरियल को अच्छी तरह से इसमें लाल रखवा मिक्स करेंगे और इसकी हम डोल एडी करेंगे जी इसको अच्छी तरह से आपने इस तरह से गूंद लेना है और गूंदने के बाद जो है हमारी डो बहुत ही अच्छी सी रेडी हो जाएगी जी तो मैंने डो को जो है थोड़ा सा गूंद लिया है और इस तरह से ये देखे रेडी हो चुकी है और अब इस डो को हम तकरीबन जो है वो रूम टेम्परेचर पे एक घंटे के लिए रखेंगे मैं डो आपको पहले काफ़ी दफ़ा बनाना सिखा चुकी हूँ तो इसको जो है हम कवर करके ऊपर से और ढाप के इस तरह से तकरीबन एक घंटे के लिए रखेंगे ताकि हमारी डो अच्छी तरह से फूल जाए तो एक घंटे के बाद जो है वो मिलते हैं जी भी बस तो वेजिटेबल रोलिंग बाइट्स बनाने के लिए मुझे चाहिए वेजिटेबल्स और इसमें मैंने की है बंद गोभी क्रश की है और इसके बाद मैंने गाजर और शिमला मिर्च इन तीनों को मैंने क्रश करके अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और इसको मैं आ, बस ओनली थ्री से फोर मिनट्स के लिए जो इसको थोड़ा सा बॉयल करूंगी और उसके बाद मैं इसको फ्राई करूंगी और फ्राई करते हुए इसमें फिर मैं मसाले ऐड करूंगी और इसको अब मैं बॉईल होने के लिए जो है तीन से चार मिनट के लिए रख दूंगी क्योंकि इसको हमने हल्का सा बॉईल करना है फिर इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे ताकि जो है वो अच्छा वो वेजिटेबल्स का जो है इसमें टेस्ट आ जाए और वीवर्स ये बहुत ही ज़बरदस्त से बनने वाले हैं और इसमें आप बच्चों को के लिए लंच बॉक्स के लिए भी इसको रेडी कर सकते हैं टी टाइम में इसके जो है वो आप सर्व कर सकते हैं तो जो है मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है फीडबैक ज़रूर किया करें और मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब करें मेरी रेसिपीज को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसका जो है वो आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं तो आइए इनको जो है वो बॉयल होने के लिए सब्जियों को रखते हैं जी तो इस तरह से मैंने वेजिटेबल्स को बॉयल होने के लिए रख दिया है ये देख सकते हैं आप इतने से पानी में और ये पानी आपने जो है वो फ्लेम इसकी हाई रखनी है ताकि जल्दी से ये पानी थोड़ा सा खुश्क हो जाए फिर फिस से निकाल के हम इनको फ्राई करेंगे जी भी बस तो मैंने जो है वो सब्जियों को बॉयल करके जो है निकाल लिया है पैन में ये देखें और अब इसको हम फ्राई करेंगे फ्राई करने के लिए सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी टू टेबल स्पून जो है वो आयल डालूंगी इसमें और इसके साथ ही मैं ऐड करूंगी वन टी स्पून जो है वो काली मिर्च और इसके साथ इसमें मैं ऐड करूंगी जो है वो वन टी स्पून नमक नमक जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें यूज़ कर सकते हैं और जो है वो हल्की सी इसमें लाल मिर्च और इसमें मैं ऐड करूंगी टू टेबल स्पून जो है व्हाइट सिरका जी इस तरह से वाइट सिरका इसमें ऐड कर दिया और अब फ्लेम जो है इसको ऑन करेंगे जी इसको हल्का सा फ्राई करेंगे ये देखिए माशाल्लाह से मेरी जो वेजिटेबल्स हैं इनकी लुक कितनी अच्छी सी है खड़ी खड़ी सी सारी वेजिटेबल्स हैं बिल्कुल हल्का सा मैंने इनको बॉईल किया था और आपको पता है कि शिमला मिर्च और बंद गोभी ये जो है वो बहुत आराम से जो है वो गल जाते हैं तो इसको जो है हम सारे मसाले इसमें जो है वो मिक्स करेंगे काली मिर्च का टेस्ट इसमें बहुत ही मज़े का आएगा और शिमला मिर्च जो है वो इसका अपना टेस्ट होता है और बस यार बहुत ही ज़बरदस्त से रोलिंग बाइट रेडी होने जा रहे हैं और आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएंगे और मैं इसे काफ़ी दफ़ा जो है वो ट्राई कर चुकी हूँ और यकीन माने जब भी बनाती हूँ बहुत ही मज़े के और टेस्टी बनते हैं चाय के साथ बहुत ही मज़े के लगते हैं फटाफट से ये रेसिपी जो है हम घर में रेडी कर सकते हैं जी एक से दो मिनट के लिए इनको फ्राई किया दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद मैंने इसमें एक अदर जो है वो बड़ा आलू बॉईल करके मैश करके इसमें डाल दिया है क्योंकि बच्चे आलू भी बहुत लाइक करते हैं इसमें आलू का बहुत ही मजेदार टेस्ट आता है तो इस तरह से आलू भी हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे जी हमारी सारी सब्जियां जो हल्की सी फ्राई हो चुकी हैं अब हम इसको ठंडा करेंगे और इसके बाद डो को देखते हैं वो रेडी हो चुकी है जी भी बस तो एक घंटा डो को हो चुका है तो आइए चेक करते हैं हमारी डो जो है वो रेडी हो चुकी है ये देखें माशाल्लाह से बहुत अच्छी सी डो जो है वो भूल चुकी है ये देखें माशाल्लाह से अब हम इसको सेट करेंगे जी भी तो मैंने जो डो रेडी की है वेजिटेबल रोलिंग बाइट्स की उसमें से एक मैंने पेड़ा पेड़ा इस तरह से बना लिया है और इसको हम रोटी की तरह जो है वो बेल लेंगे जी अब इसको हम अच्छा सा रोटी की तरह बेलेंगे वो भी ये एक बार खाएगा विवर्स वो इसे बार बार ट्राई करेगा आप इसे ट्राई जरूर कीजिएगा और मेरे अपना फेट ट्राइप जरूर दीजिएगा तो इसको जो है वो इस तरह से मैंने रोटी की तरह बेल लेना है जितना आप बड़ा बेल सकते हैं उतने तो ही आपके इसके रोल जो है वो अच्छे से बनेंगे ये देखें इस तरह से और इसके नीचे जो है वो थोड़ा सा खुश्क अच्छी तरह लगा दें ताकि ये उठाते हुए जो आपके चिपक ना जाए इस तरह से इस तरह से अब हमने रेडी कर लिया है तो अब मैंने जो इसके लिए मटेरियल रेडी किया था ये देखें मैंने मटेरियल को रेडी किया था इसको अब हम इस रोटी के अंदर लगाएंगे अच्छा सा इसको अच्छा सा फैला लेंगे सारा जी तो मैंने अच्छी सी जो है वो इसके ऊपर फिल कर दिया है इसको आपने अच्छा सा फ़िल करना है ताकि हर रोल में इसका अच्छा सा टेस्ट आए अब मैं इसके ऊपर जो है वो कैचप कैचअप को इस तरह से हल्का हल्का सा लगाऊंगी ताकि कैचअप जो है वो बाहर ना आ जाए ज़्यादा हम कैचअप नहीं यूज़ करेंगे बस हल्का सा इसके ऊपर जो है वो कैचअ को लेप कर देंगे इस तरह से ताकि कैचअप का भी इसमें टेस्ट आ जाए तो ऑप्शनल है आप यूज़ करना चाहें तो करें अगर नहीं पसंद किया तो आप इसको यूज़ ना करें इस तरह से तो अब आपने गौर से देखना है कि मैं इसको किस तरह से आगे क्या करने लगी हूँ इस तरह से अब हम इसको फ़ोल्ड करेंगे जी इस तरह से ये ये देखें मीवर्स इसको मैंने फ़ोल्ड कर दिया जी तो इस तरह से अब हम छुरी की मदद से ऐसे इसकी कटिंग करते जाएंगे इनको इस तरह से पीसीस में करते जाएंगे जी ये देखें माशाल्लाह इसमें काफ़ी पीसेस जो है वो कट चुके हैं अब मैं आपको इसको बंद करने का तरीका बताऊंगी ये एक पीस मैंने उठाया और इसको नीचे से ये देखें बंद है और ऊपर से मैं इसको इस तरह से करूंगी ये देखें ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे से लुक आ चुकी है अब इसको मैं ट्रे में शिफ्ट करूँगी ताकि हम पहले सारे इसके रेडी कर लें और इसके बाद इजीली जो है हम इसको इस तरह से प्रेस करेंगे और नीचे से इसको बंद करेंगे इस तरह से जी इस तरह से सारे रेडी करके इकट्ठे फ्राई करेंगे एक और मैंने पीस उठाया ये देखें आप नीचे से इसको अच्छी तरह से बंद करेंगे ताकि मटेरियल निकले ना और ऊपर से आप इस तरह से इसको प्रेस कर देंगे इस लुक में आ जाएगा ये ये देखें और ये फ्राई हो के थोड़े थोड़े बंद भी हो जाएंगे और बहुत ही ज़बरदस्त ज़बरदस्ती लुक आएगी इनकी जी वीवस तो ये देखें मैंने जो है वो वेजिटेबल वाइड्स रेड कर ली हैं आइए अब इनको फ्राई करते हैं और इसमें आपके काफ़ी ज़्यादा बन जाएंगे स्टोव में तो आइए फ्राई करते हैं जी विवस हमारा ऑयल जो है ये देखें अच्छी तरह से जो है वो गर्म हो चुका है और अब इसके अंदर जो है हम वेजिटेबल रोलिंग जो बर्ड्स हैं इनको डालते जाएंगे इस तरह से इस तरह से शिफ्ट करते जाएंगे इसको पैन में ये देखें और इसको हल्की आंच पे हम फ्राई करेंगे तेज आंच पे फ्राई नहीं करेंगे वरना ये आपके जल जाएंगे तो अब मैं दो से तीन मिनट के हल्की आंच पे इनको पकाऊंगी और फिर इनकी हम साइड चेंज करेंगे आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं और इस तरह कम ऑयल में भी आप फ्राई कर सकते हैं और इसकी फ्लेम बिल्कुल आप लो रखेंगे जी वी बस तो आइए देखते हैं ये हमारे एक साइड से रेडी हो चुके हैं अब इनको हम साइड चेंज करेंगे ये देखें माशाल्लाह से एक साइड से रेडी हो गई हैं इस तरह से हम सारे जो हैं इनकी चेंज करेंगे और बच्चों के लंच के लिए बहुत तो ही तो अच्छी चीज रहती है तो ये ये इसी तरह आप दो से तीन मिनट के लिए हल्की हाँ आंख के हम दूसरी साइड से इसको पकाएंगे और फिर मैं आपको डिश आउट करके जो है दिखाती हूँ जी भी बस तो हमारे वेजिटेबल रोलिंग बाइट बहुत ही अच्छे से रेडी हो चुके हैं ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी सी लुक आई है और किस तरह से जो है वो वेजिटेबल्स भी जो है इसमें नज़र आ रही हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी और सॉफ्ट बने हैं ये देखें माशाल्लाह से मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी ये देखें ये भी बहुत गरम-गरम है और बहुत ही ये मज़े के बने हैं और इसको केचप के साथ जो है एंजॉय करें और मेरी रेसिपी को जो है वो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी तो अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा नेक्स्ट रेसिपी तक मुझे दीजिए इजाज़त अल्लाह हाफिज़